होता है तो साइटोप्लाज्म किस तरह से तकसीम होगा। ये हमारे पास एक सेल इलांगेट होकर बन चुका था, ये एक न्यूक्लियस था, ये दूसरा न्यूक्लियस था। तो अब इसमें क्या होगा कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये यहाँ से पिंच डाउन होगी, सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ पिंच हो जाएगी, जिसके नतीजे में यहाँ पे एक झुर्री फ्लो बनने लगेगी। ये इलांगेटेड सेल, ये एक न्यूक्लियस, ये दूसरा न्यूक्लियस, यहाँ पे और यहाँ पे एक झुर्री बनेगी, यहाँ पे एक झुर्री बनेगी। ठीक है, उर्दू में इसको झुर्री बोलते हैं, इंग्लिश में इसको फरो, FURROW। फरो, क्लीवेज फरो भी इसे कहते हैं क्योंकि यहाँ पे कट लग रहा है तो उस वजह से इसे क्लीवेज भी बोलते हैं, क्लीवेज कट लगने का मतलब होता है। और नेक्स्ट क्या होगा, ये प्रोसेस, और इससे नेक्स्ट ये जो क्लीवेज फरो है ये ऊपर की तरफ आती जाएगी और बिल आखिर ये एक दूसरे के साथ मिलेगी। जब एक दूसरे के साथ मिल जाएगी तो एक सेल अलहदा और दूसरा सेल अलहदा, जगह नहीं थी, थोड़ा सा छोटा बन गया, साइज में आइडेंटिकल बनेंगे। वैसे मैं बना भी आइडेंटिकल देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, थोड़ा सा साइज में छोटा कर देते। तो दो आइडेंटिकल सेल बन गए हैं। ये तो था इन एनिमल्स, जानवरों के अंदर। जानवरों के अंदर साइटोकाइनेसिस का अमल जो होता है कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये पिंच होती है, अंदर की तरफ दब जाती है, जैसे क्लीवेज फरो या झुर्री बन जाती है, और झुर्री ऐसा ऐसा बनती चली जाती है ऊपर नीचे, ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल फिर मिल जाती है। इससे क्या होता है, दोनों सेल एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। अब चलते हैं प्लांट सेल की तरफ कि प्लांट सेल में क्या प्रोसेस होता है। प्लांट सेल में सबसे बाहर की जो दीवार है वो क्या होती है, सेल वॉल। ये तो सेल मेम्ब्रेन थी, इसके बाहर की दीवार सेल वॉल, CELL, सेल वॉल। ठीक है, तो इसमें ये एक न्यूक्लियस बना था, ये दूसरा न्यूक्लियस बना था, और इसको मैं भी साइज में थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा बन गया है। जी, पौधे के सेल में ये बाहर की तरफ सेल वॉल के साथ यहाँ पे आते हैं गाल्गी वेसिकल छोटी छोटी थैलियां बनाता है। गाल्गी वेसिकल दरमियान में जमा होते रहते हैं और ये इतने जमा हो जाएंगे कि दरमियान में एक पूरी लाइन बना लेंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, ये सेल अलहदा इस गाल्गी वेसिकल्स की वजह से, और ये सेल अलहदा। अब यहाँ पे भी थोड़ा सा वही साइज वाला प्रॉब्लम हो गया, ये मैंने थोड़ा सा बड़े साइज का बना लिया तो क्योंकि हमने कहा था इसकी डेफिनेशन में, माइटोसिस की डेफिनेशन में, कि ये दोनों आइडेंटिकल साइज के होते हैं। तो कोशिश करते हैं कि शक्ल में भी आपने भी कोशिश करनी है कि डायग्राम में ये आपको आइडेंटिकल साइज के ही दिखाई दे, छोटे बड़े ना दिखाई दे। ठीक है, मैं व्हाइट बोर्ड पे बना रहा हूँ, व्हाइट बोर्ड बहुत ज्यादा स्मूथ होता है तो जल्दी से ये जो मार्कर है स्लिप होने लग जाते हैं, इतना एक्यूरेट नहीं बन पाता। आप जब पेपर पे बनाते हैं तो आप लोगों ने कोशिश करनी है एक्यूरेट बने। अब इसमें तो ठीक क्लीवेज फरो, झुर्री, पिंच होता था, अंदर की तरफ लगता था, झुर्री बनती थी। अब यहाँ पे गाल्गी वेसिकल्स इकट्ठे हुए हैं, उन्होंने एक लाइन बनाई है, इस लाइन का क्या नाम होता है, इसको बोलते हैं फ्रैगमोप्लास्ट। यानी पौधे के सेल के अंदर सेल डिवीजन का जो अमल, साइटोकाइनेसिस का जो अमल है वो फ्रैगमोप्लास्ट के जरिए होता है। फ्रैगमोप्लास्ट गाल्गी वेसिकल्स के जरिए बनती है, दरमियान से बनती है, ऐसा ऐसा आउटवर्ड जाती है बाहर की जानिब, सेल वॉल की जानिब, और फैलती चली जाती है। जब सेल वॉल के साथ जुड़ती है तो मिलाकर सेल को दो हिस्सों में तकसीम कर देती है। ये हो गया हमारा साइटोकाइनेसिस का प्रोसेस। इससे नेक्स्ट हम माइटोसिस की अहमियत पढ़ेंगे कि माइटोसिस हमारे लिए क्यों अहम होती है।